गुड मॉर्निंग। ये है हमारी सुबह। कल रात को इतनी ज़ोरों की बारिश हुई। ये मेरी हर्बल टी है जो मैं रोज़ पीती हूँ। सो ये बारिश के बाद देखिए मेरा गार्डन इतना शांत हो गया है ना, इट जस्ट टायर्ड ऑफ द रेन जैसे हो गया है। दो चार फूल खिल चुके हैं। ये गाउटी गुलाब बोलते हैं इसको। इसमें खुशबू बहुत अच्छी होती है, इससे गुलकंद बनाते हैं। और ये रहा मेरा गार्डन पूरा थका हारा बारिश के पानी से। सब तो ठीक लग तो रहा है ऊपर से। अब मैं नीचे जाके देखूँगी थोड़ी देर के बाद। अब अच्छा लग रहा है। और ये है हमारा, ये देखो ये मेहमान है, ये जो रोज़ आता है। ये गिलहरी है। ऐसे बहुत सारे 6 गिलहरी हैं जो आते हैं रोज़ गार्डन में। ये सारे नीचे के बीज या फिर पता नहीं क्या क्या खा लेती है। अभी तक तो गार्डन को ख़राब नहीं किया है, लेकिन यस, ये हर रोज़ मुझे मिलती है मेरे चाय के टाइम पे। और हम थोड़े से गप्पे मार के और फिर हम लोग हमारे काम पे चलते हैं। तो ये भी अच्छा खेल रही है, अभी कुछ खा रही होंगी। ऐसे रोज़ मिलते हैं। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। प्लीज़ लाइक एंड शेयर, सब्सक्राइब। थैंक यू।